ये बैठे हैं डॉगी छोटे छोटे अंदर। चलो चलो चलो, कौन कौन बैठा है? सब आ गए हैं, कब आ गए हैं? ये डॉग हाउस है। चलो भाई चलो, इनको खाने का टाइम हो गया है तो हम इन्हें बिस्कुट खिलाने आए हैं। चलो पीछे पीछे पीछे, बेटे दंगा नहीं करते, अच्छे बच्चे बनो। ये देखिए सब बैठे हैं मज़े से। देखिए ये देखो लड्डू, ये मेरा एक और लड्डू, ये वो बैठा है। चलो बैठो, खाओ जल्दी खाओ। हम उनको बिस्कुट खिलाने आए हैं और ये बहुत तेज़ है, ये बिस्कुट खाते नहीं हैं। ले बेटे तू भी खा ले, आजा ले ले ले, लड़ो मत। चलो अब ये खाएंगे बिस्कुट। ये लो, इनके लिए बिस्कुट छोड़ दिए हैं। ये इनका घर बना दिया है जिससे कि ये ठंड से बचे रहें। एक ये मेरा लड्डू इधर खाएगा, ये इसको रख दिया है। देखो ये तो भाग ही गया है। देखिए आराम से बैठे हैं, बारिश वगैरह का कोई टेंशन नहीं है। देखिए